गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। ये मेरा दूसरा वीडियो है और आज हम पबजी खेलने वाले हैं। पबजी पहले भी हमने ये खेला था, तो अब हम खेलने वाले हैं गोल्डन वुड्स में। और हम ट्राई करते हैं ये कैसा होगा। मैं सोलो खेल रहा हूँ। अगर हमें यहाँ पे खेलने में दिक्कत होती है तो हम स्क्वाड खेलेंगे, लेकिन एक्चुअली ये ज़्यादा अच्छा है। ये भी अभी तो हम ये खेल रहे हैं। एक्चुअली यार पबजी में मज़ा आता है। तुम कुछ भी गाओ, पबजी में मज़ा आता है। व्यूज़ मिलते हैं, सब्सक्राइबर्स मिलते हैं। और आई थिंक मैं सोच रहा हूँ कल से मैं ग्राइंड खेलना भी शुरू करूँ। ग्राइंड चैप्टर 2 लेकिन मेरी बहुत फटती है। सही सीरियसली मैं बता रहा हूँ, मुझे इतना डर लगता है, इतना फट के हाथ में आ जाती है मेरी। बिल्कुल इतना डरता हूँ मैं हॉरर गेम्स खेलने में, जितना यार कोई भी नहीं डरता होगा। सीरियसली यार मुझे बहुत डर लगता है। ये डर मैं कैसे दूर करूँ, आप लोग बताओ कैसे दूर होगा। और ये ऑल चैट को ऑन कर रखी वही। वो छोड़ो, नीचे गिर गया मैं। है कोई बात नहीं। और इस जगह के नाम काफी अजीब होते हैं। टेम्पल, मंदिर, मंदिर में गने मिलेंगी। ओह माय गॉड, वाओ। ये साल्ट फील्ड तो हमें जाना नहीं, ठीक है। बस जंप मार रहा है। ओए लैग हो गया मेरा गेम। अरे लैग हो गया। हाँ वही कहूँ, जंप ही नहीं मार रहा था ये सही में। अरे अरे यहाँ नहीं, यहाँ चलते हैं। कहाँ जा रहा है? अरे क्या हो रहा है, क्या हुआ लग रहा है भाई। यही गेम में दिक्कत है। ये ना मेरे फ़ोन में इतना लैग करता है। ये मैं यहाँ क्यों आ गया हूँ? अरे यार यहाँ नहीं आना चाहिए था। अरे यार सामने एक बंदा है। क्या हो रहा है ये? क्या? पता नहीं क्या हो रहा है। क्या है यार ये? अरे और इसने ऐसे मार दिया। एक्चुअली आई किल्ड हिम। और यहाँ कुछ होता हुआ। अरे बंदा मत खुशन से मर। क्या हो रहा है? अरे मरना। अरे मर मर जा मर जा। अरे मर क्यों नहीं? मर जा, मर जा ना। बच्चे से कुछ नहीं हो रहा। मर मर मर। मर ही नहीं रहा था। अबे यार अभी ये लोग मारना शुरू कर देंगे। कुछ नहीं कर सकता मैं। बुलेट्स बुलेट्स ले, बुलेट्स ले। अरे कितने गोलियां उड़ दी मैंने। बस लड़ूंगा। मेरे तो हेल्थ भी नहीं है अब। अब तो ये और चला रहा है भाई। कितनी गोली चला रहे हैं लोग। रुक जाओ ना। अरे गोलियां तो गोलियां चली गई मेरे पे। सही में बहुत गोलियां चल गई। अरे यार मार ही दिया। मैं भी पागल हूँ, कहाँ कूदता हूँ, कहाँ कूदा यार मैं भी। सही में हो क्या रहा है मुझे खुद समझ नहीं आ रहा है। मैं फिर से करते हैं। आज मैंने गेम थोड़ा लैग किया, बहुत लैग कर गया ये गेम। सही में इतना लैग क्या हो रहा, हो गया क्या इस गेम? एक्चुअली समझ नहीं आ रहा मुझे।
और मैचिंग करने में 20 साल लगा देगा तू तो यार। तो गोल्डन वुड खेल रहे हैं भाई, कितना टाइम लेगा ये। दोस्तों ये मैचिंग में इतना टाइम ले रहा है, आई कांट इवन टेल यू, बहुत टाइम ले रहा है। मैं हो जा लोड भाई, किसी को नहीं खेलना सही में, कोई तो खेलो भाई। कितना 53 सेकंड्स लग गए, इतना टाइम हो गया, मैं कैसे करूँगा, इतना टाइम लगा, इतना टाइम लग जाता है ना सही में, बहुत टाइम लगा, इतना टाइम लग गया, मतलब यार ये लोड हो ही नहीं रहा था, इतना टाइम लिया ना इसने यार आज लोड होने में। आज सही में पबजी ने मुझे निराश किया। पबजी यू निराश्ड मी टुडे, यू रियली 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 निराश्ड मी टुडे। सही में पबजी तूने आज मुझे बहुत गंदे वाला निराश कर दिया है। तूने इतना निराश किया है कि आई एम 23% निराश्ड। और संडे ये क्या हुआ, क्या ड्रामा है, अरे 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 क्या हो क्या रहा है, ये चल क्या रहा है, कितने लोग हैं भाई, अरे इधर नहीं इधर है, चलो टॉप पे जाना है, टॉप है तो हम इस बोहोल पे जाएंगे, या बोहोल, बोहोल क्या नाम है, बोहोल। ये बोहोल प्लेन बहुत तेज चलता है, फ्री फायर की ये अच्छी बात है ना, इसका प्लेन ना बहुत तेज चलता है, फ्री फायर का प्लेन, इसका प्लेन थोड़ा धीरे है, लेकिन भाई ये भी कोई चीज़ नहीं है कंपेयर करने की, तुम इससे कंपेयर क्या करोगे। तो तुम्हें कमांड क्यों नहीं ले रही मेरा, अबे लेना, मैं कूद, जंप क्यों नहीं हो रहा, जंप ही नहीं हो रहा भाई, कितना लैग कर रहा है ये गेम। अरे गेम बहुत लैग करता है सही में यार, पबजी तो इतना लैग कर रहा है मेरे इस फ़ोन में, कोई फ़ोन इतना बेकार है पहली बात। दूसरी बात कि भाई ये इतना लैग हो रहा है, ये मेरा गेम चल भी नहीं रहा ढंग से, कहाँ जा रहा है समझ ही नहीं आ रहा। अब तो सेटल हो जा, हो गया, चल पाएगा, चल भाई, इतना दिक्कत में मारता है ना ये गेम, कोई नहीं, अबे ओपन करना, क्या हो रहा है, क्या पागल है यार, ये क्या हो है इस गेम में। अब ये भी कमांड ले रहा, कुछ नहीं ले रहा यार, ये खोलना, कुछ भी नहीं कर रहा यार, ये क्या हो रहा है, लैग क्यों हो रहा है भाई। अब मर भी नहीं रहा, क्या नहीं, क्या हो रहा है, लेना तो ले, क्या है, क्या हो रहा है यार, क्या गेम है ये यार, लैग से भरी पड़ी गेम है, सही बता रहा हूँ मैं तुम लोगों को, इतना लैग कर रहा है आज ये गेम, अब गेट भी नहीं खुलता, इसका क्या प्रॉब्लम है।
काम में ही चलते रहते हैं। अब काम कर रहे हैं भाई। तुम लोगों ने देखा इससे ज़्यादा बेकार गेम, और मुझे इतनी गुस्सा आई है पबजी पे भाई। तुम लोगों ने सोचा नहीं होगा, मतलब इतना लैग कौन सा गेम करता है, तुम लोग ही बताओ मुझे। इतना लैग कर रहा है भाई ये गेम, और लैग की हर सीमा पार कर दी। इतना लैग, इतना लैग। इतना लैग किया ना इस गेम में आज। टुडे आई एम रियली डिसअपॉइंटेड फ्रॉम पबजी यार, बहुत ज़्यादा। इतना डिसअपॉइंट हुआ ना आज पबजी से। मैं आज कह रहा हूँ कि पबजी मुझे क्यों पसंद है, किस क्या क्या रीज़न क्या रखूँ मैं पसंद है पबजी भाई। इतना लैग भाई, मान लिया थोड़ा गेम लैग कर जाता है कभी कभी, इतना ज़्यादा मतलब कमांड्स भी नहीं ले रहा है। एक हद में लैग करना चाहिए भाई गेम, हर एक चीज़ की ना एक हद होती है, उस हद को पार कर देता है यार ये। बताओ, तो हमें जाना है सर्कल में ना, तो पहले तो इधर घुसो। सब उधर ही होंगे, लेकिन मेरे तरह लूट लाट लेंगे फिर जाएंगे। और चीजें थी भाई इधर तो। हेलमेट है किसी के पास? हेलमेट नहीं है तो भाई दिक्कत है फिर तो। चलते हैं। अब बग्गी मुझे बहुत पसंद है सीरियसली, ये इतनी अच्छी गाड़ी है ना बग्गी। बग्गी में जाना ना मुझे बहुत मज़ा आता है। बग्गी, अरे बग्गी गाड़ी तो मस्त है बिल्कुल। अरे भाई बग्गी देख रहे हो तुम कैसे आती है बग्गी तो, मतलब अरे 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 अरे, अरे ध्यान से। अब हमें जाना है यार, कहीं पे भी ब्रिज नहीं है। ब्रिज तो बहुत आगे चल के है, चलो वहीं चलते फिर। तो भाई चलना पड़ेगा, कोई बात नहीं, घर चलेंगे। तो भाई यार ये लोग ब्रिज इतना दूर क्यों बना रखा है इन्होंने? अरे अरे अरे, पत्थर ऐसे तुरंत आया। कहाँ पे है यार ये ब्रिज? यार ड्रॉप भी हो रहा है वहाँ पे। तो कोई बात नहीं, पहले तो हम ब्रिज पार कर लेते हैं। इधर मोड़ लो बस, इधर पीछे चल, पीछे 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 पीछे। अरे यार कैसे चल रही है ये गाड़ी आज?
क्या हो रहा है? पूरा ब्रिज हो रहा, हम जहाँ जाने वो जगह पास में ही है। अब सोचा अगर मेरा बग्गी ना होता तो तुम सोच सकते हो, मतलब यार इतना टाइम लग जाता मुझे गाड़ी चलाते चलाते। अब हम पहुंच चुके हैं अपनी डेस्टिनेशन पे। क्या हो रहा है? क्या हो क्या रहा था ये मुझे खुद समझ नहीं आया। मोड़ मोड़ मोड़। तो बस आप निकलो और ढूंढ लो एक हेलमेट और एक स्कोप है। ओह ये रहा हेलमेट। हेलमेट मिल गया आखिरकार। हमने हेलमेट ढूंढने में हम सक्षम हुए। ओ मैं दिखा। तवा क्यों निकाल लिया? अबे यार ओ बचा। सामने आ। अबे यार क्या हो क्या रहा है यार? क्या है? क्या हो क्या रहा है? चढ़ तो नहीं पा रहा मैं। क्या है? क्या ड्रामा है? हट। एनर्जी ड्रिंक भी मिल गई है अपने को। इस पे क्यों नहीं चढ़ पाता ये? यार आज का गेम तो सही में बहुत अजीब चल रहा है। गाड़ी कहाँ गई? अरे यार अब तो गाड़ी कहीं भाड़ में। जल्दी से सर्कल में आ जाओ। अब मुझे यहाँ पे थोड़ा ध्यान से रहना पड़ेगा। कि अब मुझे लग रहा है थोड़ा डर कि अब हो गई दिक्कत। अब निकालो, यहाँ पे एक है।
यहीं पे होंगे वो। तो हम यहाँ पे पहुंच चुके हैं। कितना अंदर चला गया सर्कल। चल तो धीरे क्यों रहा भाई, जल्दी चलना भाई। यार ये कितना धीरे चलता है ये बंदा ना। सही है, बहुत धीरे चल रहा है। थोड़ा तेज चल ले भाई मेरे, जल्दी तेज चल। अरे यार स्नेक। तो ओके गाइस, आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही। आपसे मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद। और आप थोड़ा सेफ रहिए क्योंकि कोविड-19 फैल रहा है। और टैटू बनवाने तो प्लीज़ बाहर जाइए क्योंकि पुलिस वाले अब डंडे मार रहे हैं और बहुत खतरनाक है, किसी के लग लगा जाएगी। तब तक के लिए गुड बाय।